तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है फिर से लेके आ गए हैं भाई। बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि भैया ग्लिच हो गया है इंस्टाग्राम पे। वीडियो बनाते हैं आप सब, रील्स बनाते हैं, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते हैं, हम जानते हैं। और उसे आप चाहते हैं हम ग्राफ में डाल के सामने अपना जो शेड्यूल है उस टाइम में हम अपलोड करेंगे। पर आप उस टाइम तो बना के डाल देते, जिस टाइम आप अपलोड करने जाते हैं तो साउंड में आपको रील्स में प्रॉब्लम आता है। क्या आता है आपको उसमें साउंड नहीं सुनाई देता है, साउंड गायब हो जाता है। तो फिर दोबारा मेहनत है, फिर से जाइए शूट, फिर से तैयारी नहीं हो पाता है। तो आपका भाई उसका सोल्यूशन लेके आ चुका है, आप किस तरह से वो ठीक कर सकते हैं। तो वही वीडियो में आपको इस वीडियो में बताने वाले, वही चीज़ आप कैसे ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ रहा है, फुल वीडियो वॉच कीजिए, पूरा हम बताएं, ठीक से बताएं पूरा। आप इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, इसमें आपको एक बार समझ में आ जाएगा। तो आप फुल वीडियो वॉच कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करके वीडियो को कर दीजिए शेयर। चले चलते हैं फ़ोन के स्क्रीन पे। तो अभी आ चुके हैं हम फ़ोन के स्क्रीन में, और अभी हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे इंस्टाग्राम पे जो ग्राफ में आप जो वीडियो सेव करके रखे हैं उसका साउंड आप कैसे खोल सकते हैं। आप अपना इंस्टाग्राम आईडी खोल लेना, जो भी आपका आईडी है इंस्टाग्राम पे, फिर आपको आ जाना है सबसे लास्ट में प्रोफाइल में, ठीक है। तो ये देखिए सबसे लास्ट में जो आपका लोगो दिखेगा नीचे में, उस पर आ जाना। ये मेरा चैनल है मॉडल ब्राह्मण से, आप सब जाके जरूर फॉलो कर लीजिए। तो नहीं फॉलो किए तो रील्स वाला ऑप्शन में आ जाना, ड्राफ्ट में जाना है, ठीक है। देख सकते हैं लिखा है यहाँ पे ड्राफ्ट, सबसे फर्स्ट नंबर पे आपको वहाँ पे जाके क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारा रील्स है, अभी नेट के कारण शो नहीं कर रहा, फिर भी आपको हम दिखाते हैं, ठीक है। आपको इसे ओपन करना है, ये रील्स देखिए, इसमें अभी साउंड नहीं आ रहा है, अभी साउंड बंद है इस रील्स में, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको बताते हैं। बहुत बंदा देखिए आवाज़ फुल है, देख सकते हो फुल आवाज़ है, बहुत बंदा घबरा जाते हैं क्या हो गया, फिर से बनाएंगे। तो आपको म्यूजिक का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके सबसे ऊपर में जो दो डॉट दिखता है, फर्स्ट वाला क्या है, फर्स्ट वाला जो आप बोलिएगा, फर्स्ट वाला जो देखिए, फर्स्ट वाला अभी थोड़ा, फर्स्ट वाला को जो बढ़ाइएगा तो आप जो मुंह से बोलिएगा उसका आवाज़ आता है, बैकग्राउंड आवाज़। इसे बंद करके बगल वाला जो ऊपर कीजिएगा तो साउंड आता है, साउंड आपको सुनाई देगा। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको ये चीज़ पहले पता था कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो जैसे देखिए हम बैक आ जाते हैं, दूसरा दिखाते हैं आपको। जैसे ये रील्स देखिए, इसमें भी 3 ऑप्शन है, हम इसे बंद कर देते हैं कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए। फर्स्ट वाला में आपको आवाज़ बैक आ जाइए, जो म्यूजिक का ऑप्शन है उस पर क्लिक कीजिए, 3 डॉट पे क्लिक कीजिए, जो साइड में 2 डॉट बना है उस पर क्लिक कीजिए और म्यूजिक बढ़ाइए, म्यूजिक आने लगेगा भाई। इसी तरह से आप म्यूजिक बढ़ा सकते हैं। ये चीज़ आपको पहले पता था कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, भाई को जितना हो सके उतना सपोर्ट कीजिए।